जो सबसे अच्छा फैसला मैंने लिया वो था चुप रहना। अब मुझे कुछ नहीं कहना है। मैं किसी को यह साबित नहीं कर रहा कि मैं एक अच्छा इंसान हूँ और मैं कुछ ठीक करने की कोशिश नहीं कर रहा जिसे मैंने नहीं तोड़ा। मैं यह नहीं लड़ रहा कि लोग मेरी कीमत देखें। जो तुम करोगे वह तुम्हारी जिम्मेदारी है। तुम्हें उम्मीद करनी चाहिए कि तुम इसे पछताओ नहीं। मेरी चुप्पी में मुझे शांति मिली। अब मुझे खुद को साबित करने की जरूरत नहीं है, न ही मुझे वो चीजें सुधारने की जरूरत है जो मेरी नहीं थी।